सो गुड मॉर्निंग गाइस। और 8 जनवरी के करंट अफेयर्स का रिवीजन वीडियो में हम सबसे पहले पुराने महीने के करंट अफेयर्स का रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न हमारा क्या है, किस देश में 5G सेवा शुरू हो गई है? तो सही उत्तर होगा चाइना में। लेकिन देखो, अगर पूछा जाए ना आपसे तो सबसे पहले किस देश में 5G सेवा शुरू हुई थी, तो साउथ कोरिया में। और अगर पूछा जाए कि सबसे पहले किस शहर में 5G सेवा शुरू हुई थी, तो चाइना में शंघाई है, शंघाई का होंगकू शहर। फिर है बांस प्रौद्योगिकी पार्क, ये कहाँ पे बनाया जाएगा? तो जम्मू कश्मीर में। अच्छा, जम्मू कश्मीर के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन बने हैं? गिरीश चंद्र मुर्मू बने हैं। और अभी कल ही अपन लोगों ने पढ़ा था कि जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू के सलाहकार एडवाइजर किसे नियुक्त किया गया है? तो आर भटनागर को, जो कि सीआरपीएफ के पूर्व प्रमुख थे। तो ये भी आप याद रखना। अच्छा, लद्दाख के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम क्या है? राधाकृष्ण माथुर है। चलो एक प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा, वर्ल्ड बैम्बू डे हम लोगों ने कब मनाया था? आज का ये एक प्रश्न मैंने आपसे पूछा है और आज एक ही प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा, लेकिन प्लीज इसका आंसर आप जरूर दें क्योंकि मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। फिर है विश्व वेगन दिवस हमने कब मनाया? तो 1 नवंबर को मनाया था। लेकिन वर्ल्ड वेजिटेरियन डे पूछेंगे तो 1 अक्टूबर आंसर करना। फिर है किसे आर्म्ड फोर्स मेडिकल सर्विस का महानिदेशक नियुक्त किया गया था? लेफ्टिनेंट जनरल अनूप बनर्जी को। और एक अनूप कुमार सिंह भी हैं, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के डायरेक्टर जनरल है वो। तो दोनों अनूप हैं, याद रखना। फिर है ISIS पैरेल नाम की पुस्तक को किसने लिखा? कबीर तनेजा ने। किस देश ने रग्बी विश्व कप जीता? तो साउथ अफ्रीका ने जीता। यह भी जापान में हुआ था, इंग्लैंड को हरा करके जीता था। फिर है किसने SCO के संयुक्त अभ्यास SCO जेटेक्स 2019 का उद्घाटन किया? तो हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने। और इसकी मेजबानी की थी NDRF यानी कि नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फोर्स ने। और कल परसों ही अपन ने पढ़ा था कि अमित शाह जी ने NDRF के एकेडमी का आधारशिला रखा था, कहाँ पे? नागपुर में। फिर है आई एम ए स्ट्रेंजर हेयर माई सेल्फ नाम की पुस्तक को किसने लिखा? भाई चंद पटेल ने। फिर है 2020 में MCC मेरिलबॉर्न क्रिकेट क्लब चैंपियंस काउंटी क्रिकेट मैच में किस देश में खेला जाएगा? ये 2020 में तो श्रीलंका में खेला जाएगा। फिर है 2020 में MCC यानी कि मेरिलबॉर्न क्रिकेट क्लब चैंपियंस काउंटी क्रिकेट मैच किस देश में खेला जाएगा? तो श्रीलंका में खेला जाएगा। और मेरिलबॉर्न क्रिकेट क्लब के पहले गैर ब्रिटिश अध्यक्ष कौन बने? श्रीलंका के पूर्व कप्तान कुमार संगकारा। फिर है किस देश में विश्व धरोहर स्थल में आग लगने से वो नष्ट हो गया? तो जापान की बात हो रही है। जापान का 500 पुराना महल था जिसे कहते हैं शूरी कैसल, वो नष्ट हो गया आग लगने के कारण। बढ़ते आगे। फिर है यूनेस्को ने किसे UNCCN क्रिएटिव सीरीज नेटवर्क के सदस्य के रूप में नामित किया? तो मुंबई और हैदराबाद को। मुंबई को फिल्म सिटी के लिए और हैदराबाद को पाक कला के लिए। यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। अध्यक्ष हैं ऑड्रे अज़ौले। फिर एक किसे कॉरपोरेट उत्कृष्टता पुरस्कार यानी कि एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया? पेप्सिको इंडिया को। फिर है किस देश ने COP25 शिखर सम्मेलन की शिखर बैठक की मेजबानी की? तो आंसर होगा स्पेन। स्पेन के मैड्रिड में हुई थी ये बैठक, अभी दिसंबर में हुई थी। एक्चुअली ये पहले चिले में होने वाली थी लेकिन चिले ने मना कर दिया, उसके बाद ये स्पेन में हुई। फिर है 50वें अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म समारोह में किसे गोल्डन जुबली अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो रजनीकांत सर को। फिर है कहाँ उत्तर पूर्व पुस्तक मेले का उद्घाटन किया गया था? तो गुवाहाटी में। और 25वें कोलकाता इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में फोकस कंट्री कौन रहा था? ये भी नवंबर में हुआ था आपका, जर्मनी फोकस कंट्री रहा था इसमें। फिर है इंटरनेशनल सोलर अलायंस की महासभा की दूसरी बैठक कहाँ पे हुई थी? ये अक्टूबर लास्ट में हुई थी, जो कि नवंबर तक चली थी, नई दिल्ली में। और याद रखना, जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है इसका हेडक्वार्टर है आपका गुरुग्राम हरियाणा में। और अभी इसमें नए देश और जुड़े, इरिट्रिया और सेंट किटीज एंड नेविस। फिर एक कौन अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी सेल की स्थापना करेगा? तो आंसर होगा IIT दिल्ली। फिर एक गुवाहाटी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के तीसरे संस्करण में फोकस कंट्री कौन था? तो ईरान था। नेशनल पेंशन सिस्टम का दायरा बढ़ाते हुए इसमें किनको शामिल किया गया? भारतीय मूल के विदेशी नागरिकों को। बढ़ते हैं आगे। अच्छा स्टूडेंट्स, आप लोगों को याद दिला दूं, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों में। मैं आपको अभी इसलिए बता रहा हूं क्योंकि लास्ट में जाकर के आप लोग भूल जाते हैं, तो इसको शेयर करना मत भूलना। बढ़ते हैं आगे। तो आप कल के करंट अफेयर्स का भी रिवीजन कर लेते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था, किस भारतीय क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है? आंसर होगा इरफान पठान ने। कुछ नाम मैंने और बताए थे, जैसे कि सुनीता लाकड़ा ने भी संन्यास की घोषणा कर दी है। किस खेल से संबंधित है? हॉकी से। और लिएंडर पेस ने भी प्रोफेशनल गेम से संन्यास की घोषणा कर दी है।
टेनिस प्लेयर है ये। और एक और टेनिस प्लेयर मैंने आपको बताई थी, कैरोलिन वोजनिएकी, डेनमार्क की टेनिस प्लेयर है, और अभी इन्होंने भी संन्यास की घोषणा कर दी है जो ऑस्ट्रेलियन ओपन होंगे उसके बाद में। फिर है, किस राज्य ने के रीरा का शुभारंभ किया? केरल ने। इसका फुल फॉर्म क्या हो गया? केरल रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी, और इसका उद्देश्य है रियल एस्टेट स्टेशन में पारदर्शिता लाना। फिर है, राष्ट्रीय आपदा अनुक्रिया बल यानी कि नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स अकेडमी की स्थापना कहाँ पे की गई है? नागपुर में, और ये स्थापना की है हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने। फिर है, विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन किस शहर में होगा? तो ये होगा विशाखापत्तनम में। ये इसका 14वां संस्करण होगा। ध्यान से सुनना, ये होगा, हुआ नहीं है, होगा, यानी कि अगले साल। फिर है, यात्रा और पर्यटन प्रतिस्पर्धात्मक यानी कि कॉम्पिटिटिव इंडेक्स में 2019 में जो आया था उसमें भारत की रैंक क्या रही थी? 34 रही थी, और टॉप पे रहा था स्पेन। फिर है, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल का। फिर है, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल लेफ्टिनेंट गवर्नर का सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? ये आर भटनागर को, जो आरपीएफ के पूर्व प्रमुख रह चुके हैं। अभी सीआरपीएफ की बात करेंगे तो इसका एडिशनल चार्जेस दिया गया आईटीबीपी के प्रमुख एसएस देशवाल को। फिर है, भारत के किस शहर में 5वें वैश्विक ड्रोसोफिला सम्मेलन का आयोजन होगा? तो पुणे में, और ये हर 2 साल में होता है, तो पहली बार ये भारत में होगा, तो ये इंपॉर्टेंट बनेगा। फिर है, अमेरिकी भाषा विशेषज्ञों के द्वारा किसे वर्ड ऑफ द डेकेड चुना गया है? तो आंसर होगा देखो। और अभी आपको याद होगा कुछ समय पहले ही अमेरिकन मेरियम वेबस्टर, अमेरिकन डिक्शनरी है मेरियम वेबस्टर, उसने भी 2019 का वर्ड ऑफ द ईयर चुना इसे। फिर है, कौन सा देश JCPOA जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन परमाणु समझौते से अलग हो गया है? तो आंसर होगा ईरान। और याद रखना भी, ईरान के नए कमांडर कौन बने हैं? इस्माइल कानी बने हैं। फिर है, सौरभ चौधरी ने 63वीं राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? गोल्ड मेडल जीता, और ये चैंपियनशिप भोपाल में हो रही है। 10 मीटर एयर पिस्टल में इन्होंने खिताब जीता। फिर है, ग्लोबल टॉप 10 सिटीज फॉर स्टार्टअप फंडिंग में किन 2 भारतीय शहरों को शामिल किया गया है? तो आंसर होगा दिल्ली, एनसीआर और बेंगलुरु को। फिर है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 107वें भारतीय विज्ञान कांग्रेस में कौन सा पोर्टल शुरू किया? तो आंसर होगा आई स्टेम, और ये 107वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस ये अभी शुरू हुआ था बेंगलुरु में। और इसकी थीम क्या रही थी? साइंस एंड टेक्नोलॉजी रूरल डेवलपमेंट। बढ़ते आगे, तो स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे। पहला प्रश्न है, तारापुर न्यूक्लियर पावर प्लांट ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है, और अभी इसकी अक्टूबर के लास्ट में 50वीं वर्षगांठ भी मनाई गई थी, तभी मैंने आपको बताया था। फिर है, कलपक्कम न्यूक्लियर पावर प्लांट, ये आपका तमिलनाडु में है, जिसे मद्रास न्यूक्लियर पावर प्लांट के नाम से भी जानते हैं। कुडनकुलम ये आपका है तमिलनाडु में, और अभी ये न्यूज़ में भी रहा था क्योंकि साइबर अटैक हुआ था, इस पर मालवेयर अटैक हुआ था, और जिसका नाम था D-TRACK। और वैसे ही मैं आपको बता दूं, कैपेसिटी के मामले में देख लो, भारत का सबसे बड़ा जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो यही है, और हमने इसे रशिया की सहायता से बनाया था। फिर है, रावत भाटा ये आपके राजस्थान में है। केगा न्यूक्लियर पावर प्लांट कर्नाटक में है। काकरापार ये आपके गुजरात में है। नारोरा, और ये आपका नारोरा वाला कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है। जेतापुर वाला आपके महाराष्ट्र में है। देखो, जेतापुर और तारापुर दोनों साथ में याद रखो, जेतापुर और तारापुर महाराष्ट्र में है। फिर बात कर लेते हैं कोवड़ा, ये कोवड़ा आपके आंध्र प्रदेश में बनेगा, और छुटका जो है वो आपके मध्य प्रदेश में बनेगा। बढ़ते हैं आगे, तो अब इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे। पहला प्रश्न है, वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे ये हमने कब मनाया? 2019 में पहली बार हमने मनाया था, ये 7 जून को। फिर है, विश्व छात्र दिवस 15 अक्टूबर को मनाया था। एपीजे अब्दुल कलाम जी के जन्मदिन को मनाते हैं अपन, जिन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। अच्छा, 15 अक्टूबर को ही अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस भी मनाया जाता है, जिसकी थीम क्या रही थी इस बार? रूरल वुमेन एंड गर्ल्स बिल्डिंग क्लाइमेट रेजिलियंस। फिर है, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, ये यानी कि राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को मनाया। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे, तो 11 अक्टूबर आंसर करना। फिर है, वर्ल्ड टीचर डे 5 अक्टूबर को मनाया, और इसकी थीम क्या रही थी? थीम इसकी अभी किसी एग्जाम में भी पूछी गई थी, यंग टीचर द फ्यूचर ऑफ प्रोफेशन। और नेशनल टीचर डे बोलेंगे तो 5 सितंबर को मनाया था, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के जन्मदिन को। फिर है, वर्ल्ड एनिमल डे 4 अक्टूबर को मनाया। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे 3 मार्च को मनाया था। फिर है, वर्ल्ड कॉटन डे, कॉटन मतलब होता है कपास, और कपास सबसे ज़्यादा उत्पादन कौन सा देश करता है? चाइना करता है। तो वर्ल्ड कॉटन डे अपन ने 7 अक्टूबर को मनाया था। फिर है, अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस
5 सितंबर को मनाया और 5 सितंबर को ही नेशनल टीचर डे भी मनाते हैं। फिर है अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस, ये अपन ने 15 सितंबर को मनाया, जिसकी थीम क्या रही थी? पार्टिसिपेशन यानी कि भागीदारी। फिर है वर्ल्ड टूरिज्म डे, 27 सितंबर को मनाया गया और थीम क्या रही थी इसकी? टूरिज्म एंड जॉब्स, अ बेटर फ्यूचर फॉर ऑल। अच्छा, साथ में याद रखना वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मैड्रिड, स्पेन में। और अभी 2019 में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जो वर्ल्ड ट्रेवल एंड टूरिज्म कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स जारी किया था, उसमें भारत 34 नंबर पे था, टॉप पे था स्पेन। तो गाइज ये था आज का हमारा करंट अफेयर्स का रिवीजन वाला वीडियो। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ, जो भी आपका व्हाट्सएप, जो भी आपका फेसबुक ग्रुप है, उसमें इस वीडियो के लिंक को शेयर जरूर कीजिएगा। अब आपका टेस्ट लिया जाएगा, ये टेस्ट के क्वेश्चन हैं आपके सामने और आप इनको सॉल्व कीजिए और खुद से ये एनालिसिस कीजिए कि आपसे कितने क्वेश्चन